ये देखें जी, अभी आप देख सकते हैं बहुत तेज़ आंधी है और काफ़ी तेज़ हवा चल रही है, साथ में मिट्टी भी है। जब देख रहे होंगे कि दरख्त यहाँ पे कैसे झूल रहे हैं, लेकिन मौसम जो है वो बहुत सुहाना हो गया, ठंडी ठंडी हवा है और इंशाल्लाह इस आंधी के बाद यहाँ पे बारिश भी आएगी इंशाल्लाह। ये भी आपको दिखाएँ कि बहुत सख्त और गहरे बादल हैं और हल्की हल्की जो फुहार है बारिश की वो पड़नी शुरू हो चुकी है। ये बादल आप देखें कि आंधी भी बहुत तेज़ है और बादल भी बहुत तेज़ है, बहुत गहरे बादल हैं। और ये आप देखें, अगर आप देख सकें बिल्कुल वाज़े नज़र आ रहा है और इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर में धुआंधार बारिश की उम्मीद है। हल्की हल्की जो फुहार है वो शुरू हो गई है और वहाँ आप देखें कि वो जो भाई है वो अपनी बकरियाँ लेके, मौसम क्योंकि ख़राब है उसको पता लग गया कि बारिश होने वाली है, इसलिए वो बकरियों को फटाफट लेके और घर वापस जा रहा है।